नाज़रीन, ये इस वक्त वाटर पंप ऑन है। 1.5 HP का डबल इम्पेलर। तो सोलर से 2000 वाट पैदा हो रहे हैं और टाइम है 2 के करीब 26 जनवरी। और ये स्मार्ट सिस्टम वर्क कर रहा है कि आप देख सकते हैं कि साथ बैटरीज को भी पावर जा रही है और साथ वाटर पंप ऑन है, साथ कुछ लाइटें